चेनसॉ मैन रेजे आर्क का इंग्लिश डब इंडिया में नहीं लगने वाला है, तो अपना बुक माई शो बार बार रिफ्रेश करना बंद करो। एक्चुअली मैं यही सोच रहा हूँ कि ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इंडिया में कुछ ऑडियंस ऐसी है जो कि एनीमे को इंग्लिश में देखती है। बट चलो यार, अब इसका कुछ हो नहीं सकता। ये मूवी अवेलेबल है जापानीज में और हिंदी डब में। हिंदी डब का तो तुम सबको पता ही है कि क्या हाल होता है एनीमे में। अंधेरे का भंवर, पाप की इमारत। और जापानीज विद सबटाइटल का हाल भी तुम्हें पता है ना। मैं सबटाइटल पे ध्यान दूं या माकीमा पे, तो बड़ी दुविधा है। बट तुम मुझे कमेंट से बताओ कि तुमने टिकट्स कौन सी लैंग्वेज में बुक की।